हेलो दोस्तों, एक और शॉर्ट फिशिंग वीडियो लेके मैं हाजिर हूँ। देखिए चिकन लेग पीस जी मार्केट में आए, बड़ा सा मछली खरीद रहा है। देखिए कितना शानदार, उठ भी नहीं रहा। देखिए इसको बोलते हैं सिल्वर काप बोलते हैं, कोई ग्रास काप बोलते हैं। आपके वहाँ इस मछली को क्या बोलते हैं आप कमेंट में बता सकते हैं। देखिए कितना बड़ा है, ये आदमी इनको खाएगा कि ये इनको खा लेगा उल्टा। कितना शानदार है। साइड में हल्की हल्की बारिश हो रहा, मौसम शानदार है, देखने में अच्छा लग रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है, इनकी मेहनत पे थोड़ा सा भी अगर रहम आता है आपको, तो चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।